السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا میزبان محمد شرف الدین سچ نیوز میں آپ کا استقبال کرتا ہوں۔ آئیے دیکھتے ہیں آج کی بڑی اہم خبر۔ لوگ نیکیاں کمانے کے لیے یا نیکی کے طور پر کئی نیک کام کرتے ہیں۔ کوئی غریبوں میں یتیموں میں کھانا بانٹتا ہے، تو کوئی اسکولوں میں بچوں کو کپڑے بانٹتا ہے، یا پھر کوئی کمیٹی مل کر ایک اسکول بناتی ہے یا تو پھر مدرسہ بناتی ہے۔ خبر ہے حیدرآباد سلالہ بارکس کتا پیٹھو دودھ سے، جہاں پر الجابری کمیٹی کی جانب سے 40 سال قبل ایک زمین فروخت کی گئی تھی۔ یہ زمین مدرسہ بنانے کے لیے خریدی گئی تھی۔ زمین خریدنے کے بعد الجابری کمیٹی میں کئی صدر آئے اور کئی گئے۔ اب خبر یہ آ رہی ہے کہ جب جناب بابو جابری صاحب کو کمیٹی کا صدر بنایا گیا، تو اس کے بعد ہوا یہ کہ اس 1000 گز زمین کو بند کمروں میں بیچ دیا گیا۔ اطلاع ملتے ہی جابری برادری کے لوگ جمع ہو کر احتجاج کرنے لگے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق یہ زمین 40 سال پہلے ہی جابری برادری کی کمیٹی کے لیے خرید لی گئی تھی۔ اس پر بری نظر رکھتے ہوئے کچھ لوگوں نے دھوکے سے فروخت کرنے کی کوشش کی ہے۔ آگے کی تفصیلات سنیے وہاں موجود لوگوں کی زبانی۔ زمین یا کوئی چیز ہو، کون بولے؟ ارے کمیٹی کی زمین ہے، میری زمین ہے۔ کمیٹی کا بھی ہے، انگلش کا بھی ہے، اگر یہ بتا دیے تو آپ چھوڑ دے رہے ہیں۔ چھوڑتے نہیں، پہنچاتے وہاں تک جہاں تک ہے میری دستخط کے ساتھ، پورا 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 لا کے دیتا ہوں۔ اگر وہ دستخط میری ہے تو تمہارے کو اور 4 زمین دیتا ہوں۔ ہماری بات کمیٹی سے جس کا تعلق ہے کمیٹی، جامعہ کو دیے نا آپ، نا لکھے دیے نا جامعہ کو، کوئی جامعہ کو میں میری رکاوٹ نہیں ہے۔ ہم بتائے تو تختی ہے، بتائے تختی ہے، نہیں تختی میں پیپر بتائے بنائیں گے، کس کی ہے؟ جمعیت کے لیے میری ہے، پورے لوگ پیسہ نہیں ڈالے اس میں، پورے سب بنے 4 مرتبہ میرے گھر کے وہ کھانا کھائے یہاں پر 37 سال سے زمین محفوظ ہے۔ چلو آپ جان چاہیے، آپ جان چاہیے ارے تمہارے کو کیا بولوں بھائی، جا کے تم بڑے کو ہمارے سامنے باندھ کے آؤ لا کر لالا بابو چلے لا لا ہمارے پورا ایسی کرتے کل بات کریں گے آپ جو پورے تالا کا بچے نہیں، آپ ہمیشہ جو بڑے تھے آسان صاحب جی تھے، ممو ویلام تھے، اور جو جتنے بھی تھے آپ ممو جی کراما ویلام تھے، میرے سسرے ہونا میرے بھائی ہونا، ہاں میرے سسرے ہونا میرے وہ لوگ وصولات کر لیتے تھے پورے بہلان تقریباً۔ آپ ان کے پاس آ کے بات کریں، کیا بول رہے ہیں آپ؟ حسن جابری کے میدان پہ، ہمو ویلان کے گھر پہ، آپ حسن جابری میرے ساڑھو ہے، حسن جابری میرے ساڑھو ہے، ایک ہی نا بھائی، ایک ہے تو پھر آپ پوری کمیٹی کو بول کے، ارے کمیٹی ہمارے پاس ہے، سنو ارے کمیٹی ہمارے پاس ہے، بابا ریچارج کریں گے، ارے ہم جو بولیں گے تمہارے نام کی تختی ہے رکھی ہوئی، کمیٹی کی زمین نہیں ہے یہ، ارے کمیٹی میری ہے نا، چاروں گزر گئے،
अब कमेटी भी दे रही है, हस्ती गई क्या कर रहा है, बात करना है नहीं करना, बात करो मुकदम यही करना है अभी वेशन का टाइम भारत में आए सफल बराबर है जो इसमें भाषण इसमें क्रामी वाले अभिषेक जाबरी लेकिन उम्र फिर उम्र 90 वर्ष की है, मैं मेंबर हूँ, मैं आए विषय में जाबरी जवान हूँ, चार जोर हूँ मेरे को फिर भी जवान हूँ, मेरे को 18 बच्चे हैं, मेरे को 18 बच्चे हैं, है बाजन बच्चों का छोड़ो से बात करो, दे भी माफ हो, अब छोटे हैं बड़े मुझे मालूम नहीं, मेरे बाप 120 बरस में इंतकाल हुआ, कल बात करके खिलाफ ठीक है, दो दो मेंबर बोलेंगे, होटल में जगह है, इतने आदमियों की 5,000 आदमी हम लोग है, 10,000 की गुंजाइश है हमारे पास, मालूम हुआ कि तुम्हारे पास इतने लोग हैं जाबरी वाले, बता दीजिए पूरा सिलसिला हमारे पास है और हमारे पास नहीं, देंगे किसके पास है, किसका सिलसिला सब सब हमारे भी मुकदमा दादा, कल एक दिन बोलिए बाबू चा बात कर फतना फतन मुबीना सुन लो भाई फतन खरीफ नो न्यूसेंस, अरे लाइट नहीं है, कैसे आप समझाओ क्या करते हैं, कल निकाल लीजिए बात करके निकाल, कल बात कर लिए बोले तो सुनना है जी, बोले तो जाओ मन से उनसे अपना दाबी के बच्चों से पूछ लो क्या बात हुई, पूछो क्या बात हुई, पूछो कल इंशाल्लाह हम जो है अमन का सदस्य, अभी अभी आप फिलोगत बात है, निकालिए अब उन्हें कुछ भी करेंगे तो हम जिम्मेदार नहीं है, फिर क्या करते नहीं वो साहब बाबू चाहे 12 घंटे का मसला, 12 घंटे नहीं बाबा, कल जोहर में कल खाली कल बात है, हमारा झगड़ा है हमारे समाज में चलो हम बैठ जाओ, हमारी तरफ से कुछ प्रॉब्लम नहीं है, गारंटी आपको हैंड ओवर कर दो चाबी, आप घर की बात तस्लीम हो गई, बाबा जो घर की तस्वीर करने के लिए बात कर लीजिए, तुम्हारे को बोल रहा हूँ, तुम्हारे घर के आप लोग आप लोग क्या करेंगे, तुम चर्चा करने वाले हैं, जो भी जाबरी वाले हैं वो बड़े रुपया तुम्हें
रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कहना ये है मेरे भाई, ये मेरा नाम अब्दुल्ला बिन साले अल जाबरी है और ये कमेटी की, हमारी कमेटी की जमीन है, ये जमीन सोसाइटी की जमीन है। कहाँ पर है ये कुत्ता पे, ये कुत्ता बैठ के झाड़ के पास जी। ये जमीन है और 40 साल पहले ये कमेटी बनी थी हमारी। 40 साल पहले हमारे दादा परदादा जितने भी है जब जाबरियों के, जितने भी बड़े लोग है, तमाम जाबरियों के बड़े लोग मिल के पूरे पैसे डाल के ये जमीन खरीदे, ये कबीले की अल जाबरी कबीले की भलाई के लिए कुछ करने के लिए, मदरसा स्कूल डालने के लिए खरीदे। फिर उसके बाद हमारे सालमीन बिन रुबैया अल जाबरी को सदर बनाया गया इसके अंदर, और दूसरे भी थे इसके अंदर मेंबरान दूसरे भी थे, तमाम के तमाम का इंतकाल हो गया। होने के बाद ये बाबू जाबरी के बाबू बिन ये इनका नाम बाबू जाबरी जो है ना साले जाबरी है इनका नाम साले बिन सईद अल जाबरी, इन्हों क्या करे ये जमीन के बाद में सदर इन्हों नॉमिनल बन गए, इनको कोई बनाया नहीं। इन्हें मरने के बाद इन्हों क्या करे, मरने के बाद इन्हों कोई बनाए नहीं करे नहीं, बाद में इन्हों क्या करे थोड़े दिन के बाद अंदर बनेंगे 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 बोल के हमारे आज देते गए तमाम कबीले को, आज बनेंगे कल बनेंगे। तो बोले तो अब बड़े बुजुर्गों की सुनते हम, ये भी हमारे सालमीन रुबैया की औलाद में चिच्चा है हमारे आयत बिन सालमीन अल जाबरी, इन्हें भी थे सब जनों थे, बोले करेंगे कुछ। करने से इन्होंने क्या करे हमारे को धोखा देते गए आज बनेंगे कल बनेंगे। उसके बाद इन्होंने क्या करे हमारे को पूछे तुम्हारे पास पेपर है क्या। एक हमारे कबीले के अंदर ही पेपर थे क्योंकि हमारे दादा सदर थे इसके, और अब्दान जाबरी है, साले जाबरी है और सईद जाबरी है, सईद बिन उमर जाबरी अबू सुरूर है, तमाम ही लोगों के ऊपर बाबू जाबरी के ऊपर चलो भाई एक आदमी है एक भरोसा करके क्या करे इनको पूरे तमाम हम किंग कोटी के रहने वाले है, अब कहाँ चले गए कि वहां से मालूम नहीं, अब खैरताबाद में है। अब इनकी नीयत खराब हो गई तो ना बेचने का निकाले, दो जनों इनके पास जाके बोले हम खरीद लेते जमीन खरीद लेते हम। सुनो इनका ने दो जनों गए, ये मोहम्मद बिन वहलान और हुसैन बाम दोनों मिलके गए इनके पास, जाके इनको क्या करे 55 लाख रुपए एडवांस देके बोले ये जमीन के ऊपर हम संभाल लेते, कोई कबीला नहीं आता, ये कबीले नहीं आते, हम संभाल लेते, हम आपको बेच दो। तो इन्होंने बोले अच्छी बात है तुम बेचते ना, उनके पास पेपर है क्या? तो इन्होंने बोले पेपर किसके पास भी नहीं है, सबसे पूछ लिया मैं।
बोल के इन्होंने बोले पेपर आपके उसके पास भी नहीं है, सबसे पूछ लिया, पूरी इंक्वायरी कर लिया, अच्छी बात है, तो मैं ही तुम्हारा जमीन बेच देता हूँ। बोल के इन्होंने क्या करे, पैसे ले लेके इन्होंने क्या करे, जमीन का हवाले करने की कोशिश में लग गए। जैसा लगे अब हमारे को कबीले को मालूम हो गया, ये कबीले के अंदर 4000 आदमी है टोटल, हम लोग कबीले को मालूम हो गया, अलजाबरी कबीले को मालूम होते यहाँ जमीन पे आए करे सब जनों, और बाबू जाबरी को भी बुलाया गया, जहाँ कुफल बना के करके हम हमारे बहनों को अंदर रखे हुए, हमारी निगरानी में है। हम बोले ठहर के बनाए करे, हमारी बहनों को बोले तुम अंदर रहो, तुम्हारा 2 महीने से इन्हों क्या करे यहाँ रहे जमीन पे रहे, नहीं हम ऐसा कर देंगे जमीन को फलाना कर देंगे, बहुत सारे बातें फोनों पे बड़े बड़े बातें करे लोग, हमारे पुलिस में डरा रहे हैं, इसमें फैसल जाबरी बाबू जाबरी का बच्चा और खालिद जाबरी बाबू जाबरी का बच्चा कई मरतबा आके सोसाइटी मेट के उनका नाम लिखा गया, हम क्या करें, कई कुछ झगड़ा होना चलो आज नहीं कल मान लेते, बोल के हम मेटते गए लिखते गए हमारी कमेटी का। इसी तरह कई ये जब से इन्होंने बेचने का सिलसिला चला, इनको बोले कबीले के अंदर आ जाओ, तुम बड़े है, तुम हमारे कबीले के बड़े है, तुम्हारे आज भी हम तो तुम बड़े है तो तुम्हारे बड़े मानेंगे, बोले तो बात करते बोले इन्होंने क्या करे, अच्छी बात है 2 दिन पहले बात करेंगे, बोले दो दिन पहले बात करेंगे, इतवार के दिन बात करेंगे, आ जाओ। अब इन्होंने क्या करे, इतवार के दिन कुछ आदमियों को भेज करे, तो हम ना बोले कहीं को आए भाई, अरे जमीन तुम्हारी नहीं है, बात करेंगे चलो बोल के बाबू जाबरी के पास, बाबू जाबरी से फोन पे बात करे, तो उन्होंने बोले ठीक है फिर खत्म करेंगे भाई, जो हो गया तो हो गया था, मैं खत्म कर देता हूँ, मैं इसमें इन्वॉल्व नहीं हूँ, जो हो गया गलती मेरे से हो गई। अब उनके बाद उनके बच्चे क्या करे, फोन करके एक साहब को बोले आ जाओ जमीन पे जाना है, ऐसा करना है वैसा करना है, आए बहरल बाबू जाबरी को बोले, तो 2 दिन में हमारे धोखे में रख दिए, धोखे में बात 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 बोले, तो हम बोले चलो भाई बात खत्म हो गई, चलो हमारे भाईना डर रहे थे 2 महीने से, तो हम बोले तुम्हारे फिक्र करने की जरूरत नहीं है, अब बात होने वाली है, तुम ला रहो हम लोग, आप फोन ऑन करो। अब उसके बाद हाँ उसके हाँ इन्हों क्या करे, आए हमारी बहन अंदर है, कुफल तोड़ दिया, कुफल तोड़ के हाँ कुफल कौन तोड़े बोले तो हमें जाबरी है, इनका भतीजा है, कुफल गुलाम है, हाँ गुलाम है, उन्हें भतीजा बोल रहे शुरू से, तो इन्हों हमें जाबरी अंदर आ गए, अंदर आके वो वायरा फिट करना शुरू कर दिए, कमरे में घुस गए, निकल औरत को बोले चल निकल बाहर, औरत को गालियां दे रहे, तो इन्हें फोन करी, हार्ट पेशेंट है तो फोन करे, हम बोले कहीं को खापरी में कुछ हो गया क्या, हार्ट हो गया क्या, भाग के आए तो क्या है इन्हों अंदर बैठे हुए क्या, औरत को डरा निकलो बोलते, हम क्या करे क्या हुआ, अरे नहीं भाई ऐसे आया था मैं निकल गया, इन्हें क्या करे भाग गए। अब पुलिस वाले पुलिस को भिजाते जा रहे हैं, पुलिस आते जा रही, पेपर मांग रही है, पुलिस पेपर मांग रही है, हमारे पास पेपर है अल्हम्दुलिल्लाह, हम हमारे बड़े जो काम करे थे पक्का काम करे, इन्हों समझे पक्का काम नहीं करे, इनको यकीन था, बोले बच्चे सो रहे होंगे, हम 40 साल से सो रहे हैं हमेशा, ये पूरे बारकस को मालूम है ये हमारी जमीन है, पूरे हैदराबाद को मालूम है ये हमारी जमीन है, और ये हमारी जमीन है, कुछ करेंगे बोल के हम जवान बच्चे, अब पहले कम थे बच्चों के बच्चे 4000 हो गए, 5000 कबीला अलजाबरी कबीला तमाम कई जाबरिया है इसके अंदर पूरे हो गए, पूरे जनों चंदा जंदा जमा करे बनाए सब करे, बोले एक आदमी को मुकाम पे रख दो भाई, ये जमीन पे नहीं है, सबकी खराब हो रही, जब बनेंगे ये मुकाम पे रख दो बोल के हम हमारे बहनों को इसके अंदर उतार दिए। अब हमारे बहनों को उतार दिए, अब हमारे बहना उतर के अब इन्हों बोल रहे हैं हम क्या करना, इन्हों आके रात में फतरे फेंक दे रहे हैं, रात में लिख रहे हैं लोग, इनको कई मरतबा इनके बच्चों को हम पकड़े, आइंदा नहीं आएंगे, फोना करके इन्हों अम्मा को डरा रहे हैं, ये लिखने दो तुम कौन होते, तुम्हारी जमीन है क्या, ये जमीन एक आदमी की हो सकती नहीं हो सकती, कंप्लेंट नहीं इन्हों क्या करे, बैठक करेंगे आस में रख दिए, पुलिस वालों को भी जा रहे हैं, उन्होंने क्या है उन्हों गेट के अंदर गए, उनके ऊपर कंप्लेंट, ये उमर भी क्या है अब्दान जाबरी का बच्चा, उमर बिन अबूद अल जाबरी अब्दान जाबरी से मशहूर है, उनका बच्चे के ऊपर कंप्लेंट लिखा है इन्हों, और महमूद बिन मोहम्मद बिन आतिफ अल जाबरी, इनका अल मारूफ महमूद रुपया, तो इन्हों क्या करे इनको कंप्लेंट लिखा, तो इनको बुलाए दो जनों, बोले लाओ भाई पेपर लाते, उनके पेपर बताओ, नहीं बताती है उनके पेपर, हम नहीं है हमारे पास नहीं बता सकते, तुम्हारे पेपर आ रहा, अच्छी बात है हमारे बड़ों को बोलेंगे, तो बाबू जाबरी क्या बोले पुलिस में नको जाओ, हम तुम्हारे से बात करेंगे, बोल के हमारे एक दिन तलाते गए, हम बोले जाना पुलिस, नहीं आप पुलिस नहीं आएंगी, आप पुलिस को मैं बच्चों को बोल देता हूँ मेरे, पुलिस नहीं आएंगी, आप नको जाओ पुलिस में, बाबू जाबरी हमारे पुलिस में जाने से रोके, फोन पे बात करे रोके, फोन में बैठक करते बोले रोके, सब
बाबू चावरी सुनने का नाम नहीं ले रहे। हम आपको आज दी, आप क्या बोले? अच्छी बात है भाई, दो दिन का टाइम दे दो, मैं कर देता हूँ। अच्छी बात, दो दिन का टाइम में हम क्या करें, रात में बोले चलो भाई खत्म हो रहा ना, कबीली का इज्जत रह जाती, कबीले की भी, बाबू जाबरी की भी इज्जत रह जाती, मगर उन्हें बेइज्जती को तुले हुए तो जिल्ला चाह रहे हैं। हम उनको अभी तक भी इज्जत देना चाह रहे थे, उनके बच्चे आके दो चार जनों वो वहां में जाबरी आया और तो तोड़ दिया, कुफल तोड़ दिया, बाहर का कुफल तोड़ के अंदर तो अंदर हमें बोला तुम कौन, और बच्चे चीखा मारना शुरू करे, नहीं नहीं भाई उन आमे को भिजा दिया, मैं नहीं आ रहा था, जबरदस्ती भिजाए मेरे को उन लोग, मैं आने वाला नहीं था, अब मेरे को गालियां दे रहे, तू क्या गांडू हो गया, तू मरद का बच्चा नहीं है, तू जाल जाबरी का बच्चा नहीं है, तुम ही चुप्पे कर रहे, यहाँ जाबरी है, ऐसे जाबरी, ऐसे जाबरी, जाबरी कबीला जान दे देता अपनी माल दौलत अपने कबीले के लिए लुटाने के लिए तैयार रहता, मगर इन्हों इन्हों बेचे थे को तुले हुए, 70-80 साल की उम्र, 80 साल के ऊपर हो गई इनकी उम्र, 90 साल के करीब उम्र हो गई, बैठ के हमारे बहाने बने बता रहे, हम यहाँ वह कजा कर देंगे, हम लिए थे, हम तुम्हारे को ये जमीन नहीं दिए, नहीं दिए नहीं, हम खरीदे, हमारे पास पेपर आए, हम सबूत बताते, पेपर आए नहीं रहने दो, पेपर आए हमारे पास और हमारे पास हर चीज लिखे हुई है, लिखा ही पड़े, मैं बगैर लिखे ही पड़े के कुछ काम ही नहीं करे, सुनो दिए पैसे दे के लिए हमारे बड़े पैसे दिए, उनको पैसे दे के खरीदे, उन्हें पहले भी ये नियत के थे, हमारे बड़ों को मालूम था पैसे वाला है तो पेपर वर्क करे पक्का, लिखे ही पड़े के साथ, और इन्हों आए हमारे पास आके ये बोलते गए। जी हाँ दोस्तों, हसीनाओं के हुस्न को दोबाला करे टूफा, टूफा हर्बल हेयर ऑयल, कुदरती जड़ी बूटियों का एक नादिर नायाब शाहकार, उनके लिए जो घने बालों की शौकीन है, मर्दों खवातीन के लिए एक समुफीत टूफा हर्बल हेयर ऑयल, हर मेडिकल स्टोर और जनरल स्टोर पर आसानी दस्तियाब। टूफा हर्बल हेयर ऑयल SMQ फार्मेसी की नायाब पेशकश, आज ही इस्तेमाल कीजिए टूफा हर्बल हेयर ऑयल।